हैवी ब्रीदिंग हो रही है क्योंकि ये ऑफ रोड में पानी में से गाड़ी निकालना बहुत अलग चीज़ है। चला गया। अभी देखो मज़े। नहीं, हम इतना दूर आए, हमें तो इसमें से ही डालना है। फ़ायदा क्या हुआ भाई जब ये एडवेंचर के लिए आए और एडवेंचर ही ना किया हो। ओ शिट। पानी नहीं गेलो। बहुत सांस चढ़ रही है। हो निकाल लिया भाई, निकाल दी। ये तो ऐसे ही निकल जाएगा, सांस ले ले तो। वाह, थोड़ी धूप आ गई है। ओह, तो सामने से आ रही है एक बुलेट गैंग। भाई बुलेट है, बुलेट पानी में से डालो। थोड़ा मैंने उनको उचका दिया। सब तो भी साइड से ही गए। तो भाई बर्फ आ गई है एकदम अच्छी खासी, बट धूप भी है, ठंड भी है। तो ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा ठंड है, इट्स नॉर्मल, गाड़ी चलाने लायक। अगर आपने पूरा गेयर अप किया हुआ है तो आपको ऐसी ठंडी नहीं लगने वाली है। मेरे को तो सर्दी है, बट स्टिल इट्स ओके। ये सब वापस नहीं मिलने वाला मेरे भाई, 1 साल बाद आएंगे फिर से, तब देखा जाएगा। वो यार, ये कर करके मैं थक चुका हूँ। मज़ा भी बहुत आता है, लेकिन अगर आपकी गाड़ी थोड़ा पावरफुल हो तो, क्योंकि हमने अभी तक जैसे बताया बुलेट वो सब देखी, निकलती है, बहुत धक्का मारना पड़ता है यार। इसको देखो, टाड़ मस्त ताड़ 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 ताड़, टेंशन ही नहीं है, किधर नहीं रुकेगी पता है ना। तू रुकेगा कभी ना, तू थमेगा कभी, बैंड टके चलते रहे। आहा आहा, ओहो ओहो, बिल्ली दे। मजा आ गया। ओ शिट, ये सीन देखो मेरे भाइयों। जिक्र है गाड़ियां दो, एकदम ताजा है, गाड़ी का कांच भी नहीं फूटा हो।